हेलो दोस्तों, प्रियास किचन में आप सभी का स्वागत है। आज की मैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। ये ज़्यादातर सभी को पसंद होती है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिली पटेटो। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए। ये मैंने आलू ले लिया है, तो हम कुछ आलू को हम छील लेंगे। तो ये मैंने आलू छील लिया है और चाकू की हेल्प से मैं इसको कट कर लूँगी। तो ये मैंने आगे से और पीछे से दोनों पहले कट कर लिया है, दोनों साइड से। और ये कुछ बीच में से मैंने इसको काट लिया है। अब मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं। अब इसको मैं लंबा लंबा काट लूँगी, तो कुछ इस तरह से पीसेस निकल के आ जाएंगे इसके। अब ये मैंने पानी ले लिया है एक बर्तन में। अब इन आलूओं को इस पानी में मैं डाल दूँगी। अब ये मैंने इसमें फूड कलर डाल दिया है आलू मेरे। अब इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है। ये कुछ सब्जियां मैंने कुछ इस तरह से अपने मनपसंद सब्जियां सारी ले ली हैं। और अब मैं इनको आलूओं को फ्राई करने के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने दूंगी। तो कुछ इस तरह से मैंने ये आलू डाल दिए हैं इसमें। अब इनको मैं अच्छे से अलट पलट कर लूँगी और इनको मैं फ्राई होने दूंगी कुछ देर के लिए। तो आप देख सकते हो ये फ्राई हो चुके हैं। अब इनको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो इन सारे आलूओं को मैं निकाल लूँगी कुछ इस तरह से। अब मैं एक पैन लूँगी और उसमें मैंने ऑयल ले लिया है। उसमें मैंने बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर दिया, बारीक कटा हुआ इसमें मैंने अदरक और हरी मिर्ची ऐड कर दी हैं। इनको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हमें कुछ ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब जो हमने सब्जी ली थी उसमें से मैंने प्याज ऐड कर दी है, उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्राई कर लेंगे। अब इसमें मैं शिमला मिर्च ऐड कर दूंगी। मैंने कुछ लंबे शिमला मिर्च काट ली हैं। अब इसमें मैंने पत्ता गोभी ऐड कर दिया है। इसमें मैंने टमाटर ऐड कर दिया है। आप सब्जियां अपने मनपसंद ले सकते हैं। और मैंने इसमें कुछ लंबी लंबी हरी मिर्ची ऐड कर दी हैं कट, वो भी डाल दी है मैंने। अब मैंने इसमें 1 चम्मच सोया सॉस, 1 चम्मच रेड चिली सॉस, ग्रीन चिली सॉस और टमाटो सॉस, ये सारी सॉसेस मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। और मैंने इसमें ब्लैक पेपर और सॉल्ट ये दोनों चीज़ें मिक्स कर ली हैं। तो सब्ज़ी हमें कुछ ज़्यादा नहीं पकानी है। इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स कर लिया है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे। तो ये सब्जियों में डाल दिया। थोड़ा सा इसको हम पका लेंगे तो हमें ग्रेवी टाइप की कुछ मिल जाएगी। और इसमें मैंने आलू ऐड कर दिए हैं जो हमने फ्राई किए थे आलू। तो हमें इनको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं 1 चम्मच विनेगर ऊपर से ऐड कर दूंगी। अब इसमें हम वाइट तिल ऐड कर देंगे। तो मैंने ऊपर से कुछ इस तरह से वाइट तिल ऐड कर दिए हैं। तो अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो बन गया ना हमारा चिली पटेटो। तो बहुत ही इजी रेसिपी है दोस्तों, घर पर ही बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मिलते हैं हम अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।